क्या बेटा? हाँ मम्मी, कल रात से बहुत दर्द है। ले तेल लिया इसके लिए बेटा पिंकी। हाँ मम्मी, अभी लाती हूँ मैं तेल। लो मम्मी, तेल इसके कानों में डाल दो। वाह बेटा, मैं डाल देती हूँ। लो वे चिंकू बेटा, डलवा ले। नहीं मम्मी, मेरे कानों में दर्द है। डलवा ले चिंकी, तेरे कानों में नहीं तो मैं थप्पड़ मारूंगी। ठीक है, मैं डलवा लेती हूँ, मैं अच्छी बच्ची हूँ। हाँ बेटा, तू अच्छी बच्ची है। हाँ मम्मी, मैं बहुत अच्छी बच्ची हूँ, मैं डलवा लेती हूँ तेल। वाह, ये तो बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ, अच्छा लग रहा है ना, तुम्हारे कान सुंदर हो गए हैं। ओके मम्मी। दोस्तों, सब्सक्राइब कर दो ना।